जब किसी पेशेंट को इंट्यूबेट किया जाता है तो वेंटिलेटर को कैसे यूज करते हैं, आइए समझते हैं। सबसे पहले वेंटिलेटर को ऑन करेंगे, फिर मोड सिलेक्ट करना पड़ेगा, फिर तुम असिस्ट कंट्रोल मोड में जाओ और वहां पर वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन सिलेक्ट कर लो, क्योंकि आईसीयू में सबसे ज्यादा यही यूज आता है। अब इसका मतलब क्या है, आइए समझते हैं। सिंपल सी बात है, जितनी वॉल्यूम ऑफ एयर तुम वेंटिलेटर में सिलेक्ट करोगे उतना ही वेंटिलेटर पेशेंट को लंग्स में पहुंचाएगा एयर। इस कंडीशन में पूरा कंट्रोल वेंटिलेटर के पास रहता है। अब वेंटिलेटर तुमसे FiO2 पूछेगा, मतलब कितना परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन देना है। शुरू में सिंपली 100% ऑक्सीजन से स्टार्ट कर दो, क्योंकि इंट्यूबेशन के टाइम पेशेंट को ऑक्सीजन थोड़ा कम हो सकता है, तो सबसे पहले अच्छे से ऑक्सीजनेशन होना चाहिए। थोड़े टाइम बाद हम ABG और SpO2 देखकर ऑक्सीजन को कम या ज्यादा कर सकते हैं। बस इतनी ऑक्सीजन रखो कि सैचुरेशन रहता है वो 95% से ऊपर रहना चाहिए। उसके बाद आता है टाइडल वॉल्यूम। इसमें हम जनरली 6 से 8 ml पर kg आइडियल बॉडी वेट रखते हैं। एवरेजन अडल्ट में हम लगभग 400 से 500 ml टाइडल वॉल्यूम रख सकते हैं। ध्यान रहे, लंग्स में एयर ऑफ वॉल्यूम ज्यादा नहीं भरनी चाहिए। अगर लंग्स को ज्यादा एयर ऑफ वॉल्यूम दोगे तो लंग्स ओवर स्ट्रेच हो जाएगा और डैमेज हो सकता है। और हाँ, याद रखो, ARDS वाले पेशेंट को टाइडल वॉल्यूम और भी कम रखनी है। इसके बाद हम रेस्पिरेटरी रेट को सेट करते हैं। जनरली 14 से 18 बीट पर मिनट के बीच होनी चाहिए। और अगर ABG में CO2 ज्यादा आ रहा है तो रेट 20 से 22 के बीच रख सकते हैं। अगर पेशेंट COPD का है तो रेट थोड़ा कम रखो और पेशेंट को एक्सपायरेशन के लिए ज्यादा टाइम दो, मतलब कि इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन रेशो जो 1:3 या 1:4 हो सकता है। उसके बाद पीप, पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर, इसे सेट करो। शुरू में 5 सेंटीमीटर H2O रखो। अगर पेशेंट को हाइपोक्सिया ज्यादा है या ARDS है तो इसको हम बढ़ा भी सकते हो। सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं। पीप मतलब कि लंग्स के छोटे छोटे जो एलुलाई है उसमें जो एयर भरा हुआ है वो एलुलाई को चिपकने या कोलैप्स होने से बचाता है और ऑक्सीजनेशन बेटर होती है। बस इतनी सी सेटिंग करके तुम वेंटिलेशन स्टार्ट कर सकते हो। अब वेंटिलेटर चल गया है, अब एक बात का जरूर ध्यान रखें, वो है पीक प्रेशर। अगर पीक प्रेशर ज्यादा आ रहा है तो चेक करो, कहीं ट्यूब में सिक्रेशन भर गए हो, या कहीं ट्यूब मुड़ गई हो, क्लिंक हो गई हो, या ब्रोंकोस्पाज्म हो गया हो, या पेशेंट वेंटिलेटर से फाइट कर रहा हो, मतलब कि लंग्स के अंदर एयर पहुंचने में कोई रुकावट आ रही है। इसलिए अगर सिक्रेशन है तो उसे सक्शन करो और कोई अदर प्रॉब्लम है तो उसे ठीक करो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, वेंटिलेटर सेटिंग लगाने के बाद ABG जरूर चेक करवाओ। ABG बताएगा जो तुमने सेटिंग लगाई है वो पेशेंट के लिए सही है या नहीं है। आप बस बेसिक सेटिंग समझ लो, फिर पेशेंट देखकर ABG के हिसाब से सेटिंग को कम या ज्यादा कर सकते हैं। थैंक यू।